हाय एवरीवन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कूल इन्फो। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। मैंने ये वीडियो बर्ड्स के स्पीड के मतलब बनाई है। वो दुनिया के जो तेज़ तरीन परिंदे हैं उनकी स्पीड और उनकी एबिलिटीज़ के मतलब बनाई है। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगेगी। आए चलते हैं वीडियो की तरफ।